भाई गुड मॉर्निंग गाइस। दो रिलैक्स कोर्ट से शुरुआत होते हुए और अब चल रहे हैं लाइब्रेरी। तो आज की वीडियो शुरुआत कर रहे हैं भाई यहाँ से। आगे चल रहे हैं अपने यार दोस्त कार्तिक है, आर्यन है, रोबिन है, आकाश भाई है, अदरी भाई हैं और अभी चल रहे हैं हम भाई बॉर्डर की तरफ के रास्ते से, क्योंकि एक छोटा सा काम है तो ऑफ रोडिंग के मजे ले रहे हैं अभी। और ये रोबिन चला रहा बाइक को। और भाई ये देखो भाई टाटा एस जो है ना, टाटा एस की बोगी जो है यहाँ पड़ी हुई है। और अब हम चल रहे हैं भाई सीधे। भाई बाइक अपनी खड़ी कर दी है और अब आए भाई सिंथेटिक पार्क में। मेरा काफी दिन तक मन था तो मैं दोस्त गया पीछे अभी एक चक्कर लगाऊंगा इसका एक पूरा। मैं देखूंगा भाई तोड़ का कैसा मतलब ट्रैक वगैरह है ये, तो चलो एक बार ट्रैक में तो मैं एक चक्कर लगाऊँ। मेरी वीडियो बनाएंगे आकाश भाई और वगैरह, क्योंकि मेरा मन था भाई इस पर ट्रैक पे धूप में दौड़ूँ और आज आ भी गया हूँ धूप में दौड़न थी, तभी एक चक्कर लगाऊंगे। तो चलो आप लोगों को भी दिखाता हूँ मैं। तो फिलहाल भाई आ गए हैं पार्क की तरफ। ये ट्रैक है, अब इस ट्रैक पे चलेंगे, दौड़ मार के देखेंगे भाई, नंगे पाए दौड़ूंगा। ऐसे ट्रैक ठीक है भाई। हाँ भाई नंगे पाँव भाग दूंगा मैं। घना गर्म भी ना, तो भाई अभी दौड़ेंगे, ये भाई खड़े रहेंगे, एक चक्कर मार के देखता हूँ भाई कैसा लगा। तो चलो तो भाई फिलहाल चल रहे हैं। मैंने एक चक्कर आधा ही लगाया क्योंकि गर्मी बहुत है, गर्मी की वजह से ना भाई मैं नंगे पाँव दौड़ रहा था, चप्पल पैर गया था ना, पर इतना आगे मैं चक्कर लगा दूंगा। शाम को नहीं था, एक दो दिन में और आऊँगे, एक दो दिन और ना शाम को आके चक्कर लगाऊंगे यहाँ पे बढ़िया तरीके से, बढ़िया बना रखा है। तो भाई अब चलो चल रहे हैं एक दोस्त के घर पे। मैं मिलता हूँ आप लोगों को थोड़ी देर में, इसी रोड पर फिर मिलेंगे थोड़ी देर में। चलो भाई अब चल रहे हैं, वो बस सारे भाई खड़े अपने। चलो अब चल रहे दोस्त के घर पे। गर्मी बहुत है भाई, और मैं मिलता हूँ आप लोगों को रास्ते में। ये अपना सेक्टर 5 वाला रास्ता है और ये अपनी बाइक है खड़ी और ये अपने भाई लोग खड़े। अब जूस बनवा रहा हूँ भाई, आकाश भाई बनवा रहे हैं जूस। गाइस मैं आ गया हूँ घर पे। अपना टैब ये रहा भाई, आप लोगों को कहते टैब नहीं दिखा रहा, टैब ये रहा, टैब दिखा दिया भाई। टैब है, अनबॉक्सिंग मैंने कर दी थी कल ही। अपना लैपटॉप ये रहा, दूसरा लैपटॉप अभी मेरा भाई लेकर जा रहा है, क्योंकि भाई ऑफिस का भी काम जरूरी है, इसलिए मैंने अपने लिए लैपटॉप, समझ गया ना मैं क्यों कह रहा था कि लैपटॉप की जरूरत है भाई। गर्मी है ना इतनी होगी कि पूछो मत। अभी बाइक निकालेंगे बाहर, बाइक निकाल के चल रहे हैं भाई हम। कहाँ चल रहे हैं पता है? दुकान पे, क्योंकि वहाँ आगे सिल्ली और सिल्ली उतरवानी है, क्योंकि हिसाब बनना करना पैसों का। समझ लो, देख लो भाई थारा भाई कितना बिजी है, कितना बिजी शेड्यूल चल रहा है। मैं मन था रैंडमली एप्पल का लैपटॉप लेने का, तो वो टैब लेने का था, टैब भी ले आया हूँ। अभी आप लोगों को आने वाले कुछ 15 दिनों में एक दो खुशी और मिलेगी, मैं आप लोगों को कुछ चीज़ और दिखाऊंगी मैं क्या लेके आऊँगा। और भाई 2-3 रख दिया है अब से हमको, तो बैग वगैरह यहाँ छोड़ दिए हैं। अब मैं चल रहा हूँ भाई, बाइक बाहर निकाल रहे हैं, हेलमेट पहन कर चल रहे हैं दुकान पर। फिलहाल भाई बाइक अपनी यहाँ खड़ी, एक बार कपड़ा लगा देंगे इसमें, थोड़ा सा रेत हो गया बहुत, फिर वॉश करवानी पड़ेगी। अब कितनी साफ़ कर लो फिर ऐसे ही रेत चढ़ जा सारी पे। कोई नहीं, फिर से रोमेटिक कोटिंग लगवा के लानी पड़ेगी अब बाहर से। मेरे पास भी कोटिंग ख़त्म हो गई है और अभी ना चाबी लगा कर स्टार्ट करते चलते हैं भाई। अभी आप लोगों को मैं लेकर चलूँगा ऑफ रोडिंग वाले रोड से। चलो भाई करते हैं इसको वार्म अप। अभी फ्यूल दिखा रही है 5 डंडे हाथ में। अभी कर रहे हैं इसको स्टार्ट। तो हल्की सी वार्म अप होने, तो वार्म अप हो गए फिर सीधे मिलते हैं आप लोग। तो फिलहाल भाई अपने अमन भाई आ गए हैं। बाइक हो गया वार्म अप। ये है अमन भाई। अमन भाई आपने इंस्टाग्राम पे देखे होंगे, ठीक है भाई, ठीक है भाई अमन भाई। ये भाई इंस्टाग्राम पे देखे होंगे, मिलियन में व्यू है इनके इंस्टाग्राम पे। और एक अमन भाई हो रहा है जिनके 10 मिलियन व्यू पहुंच गए हैं, वो भी हमारे यहीं हैं। ओ भाई साहब अब लगी थोड़ी सी हवा। अब चल रहे भाई हम यहाँ से। मैंने चाय ले ली यार, चलो पर कोई नहीं, मैं यहीं से निकलूँ। अगर आप लोगों को बोल दिया ना कि भाई मेरे को निकलना ऑफ रोडिंग करनी है, देखिए भाई कितनी लंबी कटाई लेनी पड़ेगी इसमें, देखा ये समस्या है पल्सर में। और भाई देखो एक रॉयल एनफील्ड की बाइक खड़ी, रॉयल एनफील्ड, अदर नेम नहीं, रॉयल एनफील्ड। और चलो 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 अभी टपकना स्टार्ट हो जाएगी। अभी यहीं से निकला गया था भाई गाड़ी छोड़ के।
मतलब दूसरे की। देखो भाई वो पार्ट रखा ऑफ रोडिंग सा। अब थोड़ी सी यार दिक्कत सी होने लगी चाय की वजह से, पर चलेंगे यहीं से। चलो भाई चलो चलो चलो, ऑफ रोडिंग की ऑफ रोडिंग हो जाएगी। बस टायर खराब ना हो जाए भाई। चलो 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 चलो। काश में डोली ना लेकर आता ना, फिर तो भाई फिर तो बढ़िया तरीके से खींच कर लेकर आता। बस अगर एक और कैमरा लगा होता ना नीचे तो और बढ़िया शूट होती। ओ भाई जय ओम नमः शिवाय। और यहाँ पे ये संजीवनी हॉस्पिटल है। और भाई स्कूटी वाला भिड़ा होगा। और जो तो भाई तू भी व्लॉगिंग के चक्कर में है ना, अभी भिड़ा देता, मेरा भी कंटेंट कट जाता और इसका भी। मैं कह रहा व्लॉगिंग। अरे दादा, वैसे मैं निकाल के लिया आया भाई। बस यहीं का पैच रह रहा है थोड़ा सा, ये और पैच बस टायर का दिक्कत है, टायर ना कट जा कहीं तक तो और महंगा खर्चा पड़ जाएगा। तो फिर तो निकल गई। थारा भाई निकाल लाया भाई। मैंने क्या कही थी भाई, मैंने कही थी ना भाई निकाल लूँगा। तो जय बजरंगबली। तो भाई पहले दादी से मिलकर चलेंगे। दादी राम राम। ठीक हो दादी? मैं पहचान लिया ना, मैं हूँ वो छोरा है। हाँ ठीक है ना दादी। आज जल्दी आ गया था, आप बैठे ना थे तो एक दुकान पे जाऊँ अपनी पापा वाली दुकान पे, तो मुझे दादी बैठी थी, दादी तो मिल जाऊँ। ठीक है दादी। हाँ सही कहो दादी। ठीक है दादी। तो भाई चलो अब चल रहे हैं भाई। तो फिलहाल भाई अब चल रहे हैं, बाइक ले गए। चलो भैया चल रहे दुकान की तरफ। चलना कंप्लीट जरूरी है, इसीलिए और रखवानी जरूरी है, बाहर पड़ी है सिल्ली। चलो आप है ना दुकान पे मिलवा यार, रास्ते में एंजॉय करेंगे, बात करते चलेंगे। और चलो ये है भाई अपना रामदेव चौक। अब रामदेव चौक पर यार कटाई लेनी पड़ी है पूरी लंबी। मैं शीशा ऑफ ही कर लूँ भाई, सब घूरेंगे मैंने याद है। अरे दादा ब्रेक लगवा दिए। ये क्या लगा दिया, इलेक्ट्रॉनिक मार्ट। वैसे है ना बुलेरो गाड़ी भी भाई एक नंबर की है, और ईवी की तो गाड़ी का तो मैं कह सकता किसी को मैंने की चलाई नहीं है अभी तक। बाई फेस 47 डिग्री मतलब 11 का तो यार दिमाग में फतूर चढ़ गया मेरे कभी कि लानी है तो 11 ही लानी है ना, तो कौन है लानी। 11 तो इस तरीके से दिमाग में चढ़ गया भाई कि गाड़ी है तो यहाँ है ना, तो कौन है। अब चलो। अरे यार पैदल जाना था भाई, गलती याद रहेगी भाई। लाख यार करते हैं कोई ना। रे भिड़वा दी वकील भाई साहब, बाल का तो बच के। मजे लो जिंदगी में, एंजॉय द लाइफ। हाँ मजा साथ तुमने बाल देख लिया ना, आदमी देखा है घूरा है, फीलिंग आता है भाई, फीलिंग बेटर हो जाएगा थी। छोटे छोटे बालक भी ऐसा लग जाए। ब्लॉगर है ब्लॉगर।
लोग ही कह दे, पर जो फीलिंग यार स्कूटी में है ना, स्कूटी वाली फीलिंग भाई अलग हुआ है। स्कूटी में जो चलाना मन में था ना वो इसमें ना आता। पता है कि इसमें क्या है, रेस दो, क्लच खींचो, गियर चढ़ाओ, न्यूट्रल करो, उसमें सीधा कंफर्टेबल अपना रेसर ब्रेक। फिर भी बाइक का मजा अलग है। अब भाई स्पोर्ट्स बाइक लेंगे तो स्पोर्ट्स बाइक का मजा अलग, छोटी बाइकों का मजा अलग। अब पहुंच रहे हैं दुकान में, अभी टेम्पो के पीछे। भाई साहब बहुत ज़्यादा गर्मी आ रही है, भक्का लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे गर्म हवा का वो नहीं होता, धक्का सा लगता है, वैसा लग रहा है। और अब हम चल पड़े हैं भाई दुकान की तरफ, वहाँ से काम करवाएंगे। मुश्किल से 1 घंटे का काम है, वो काम करवा के वापस आएंगे, पुलिस कॉलोनी की तरफ घूम के आएंगे थोड़ा सा, और शाम को स्कूटी लेके चलेंगे। फिर से मैंने ब्रेक मारे, आराम से निकलेंगे। तू भी जाएगा, आजा। कौन आता, वो ना आता। आपने कहाँ तक जाना है? आ जाओ, कोई ना, बैठ जाओ, खोल लो पैर, ये खोल लो इसके पैर। चले चले, चलो भाई अब चल रहे हैं कैंप के लिए। भाई वो थोड़े बादल से हो रहे हैं ना, तो इस टाइम में या पकड़ लो बस। इस टाइम इतना घाम निकल रहा है। वो तो आज होगा मौसम थोड़ा सा सही, ना तो गर्मी बहुत थी। ये देखो केरल में तो वो क्या कर रहे हैं, मानसून की मार गया, हफ्ते 10 दिन में ऑर्डर आ लेगा। हाँ 30 तारीख तक तो फिर तो किराना है पड़ेगा। वैसे गर्मी बहुत है, दिन में तो कभी कुछ ना भेड़े वैज्ञानिक कुछ कहते रहो। हाँ करना हो हाँ सही को ये पर ना वो देखो फिर गर्मी कर दी। हाँ पर किस नाम से आपका चैनल? मेरा है आशीष ब्लॉग्स के नाम से। आशीष ब्लॉग्स, आउटराइडर आशीष, आउटराइडर आशीष। देख लियो आप कोई ना, आशीष ब्लॉग्स, आउटराइडर आशीष ले, हाँ यूट्यूब पे ही आउटराइडर आशीष। तो फिलहाल भाई अब चल रहे हैं, आप यहीं उतरोगे? कोई नहीं, 2 साल में जाना। ओ फिर तो बहुत बढ़िया काम करो। मैं भी एनजीओ में चला जाया करूँ कभी कभी। चलो ठीक है, थैंक यू। ओके आशीष, आउटराइडर आशीष। लो मैं दिखा दूँ। नहीं मैं अभी कर लेता हूँ। आप कैंप में हो गया? नहीं मैं इधर रहता हूँ, मिल रहा हूँ। दो देखो, 1 मिनट नेट ऑन कर। दिखाओ, मैं कर दूँगा, मैं दिखाता हूँ। ये रहा, कर दिए, सब्सक्राइब कर दीजिए अपने आप। ओके, अगर फिर आप रहेंगे। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। तो चलो भाई मिले थे, मैंने लिफ्ट दे दी थी। अब चल रहे हैं दुकान की तरफ। अभी तो देखो मैं रेडी नहीं हो रहा था, खाली सिर्फ ग्लव्स वगैरह कुछ भी नहीं पहने, और वैसे ही नॉर्मली रैंडमली लेकर बाइक निकल रहा हूँ। जब मैं ग्लव्स पहन लूँ ना भाई, जैकेट पहन लूँ, फिर तो बंदे बहुत नोटिस कर रहे हैं कि भाई बंदा कहाँ जा रहे हो, कहाँ से घूम पाए हो। जैसे आपने वो ब्लू कलर की मैं राइड वगैरह एक बार वीडियो में, तो मैंने वो क्लिप ना गिरी क्यों भाई ने है ना, थोड़ी सी चोट लगी थी यार, मुड़ती आना ना, पर वो भाई ने कही थी यार बहुत अच्छे लग रहे हो भाई। अभी वैसे है ना बहुत चीज़ खरीदनी है, राइडिंग जैकेट खरीदनी है, शूज़ खरीदने हैं, गोप्रो सेटअप लेना अभी तो चलो मैं आ गया हूँ दुकान पे, आप लोगों को मिलते हैं थोड़ी देर में। तो फिलहाल भाई अरे बुलेट खड़ी है भाई राठी की, पल्सर को करते हैं भाई यहाँ पर खड़ी एक बार। साइकिल भी ऐसी खड़ी, ओ साफ तक कर दी मैंने, अपन लत्ता तो लगा दिया भाई। ठीक है चलो मिलते हैं, इसको करते हैं ऑफ और मिलते हैं आप लोगों थोड़ी देर में। भैया बुलेट खड़ी है, वहाँ पल्सर खड़ी है।
या स्कूटी खड़ी है या साइकिल खड़ी है। अब चल रहे हैं। स्कूटी खड़ी है, पल्सर खड़ी है और बुलेट खड़ी है। बुलेट अपनी नहीं है भाई, किसी और की है। और एक साइड में वरना खड़ी है, वो भी किसी और की है। बुलेट, पल्सर, स्कूटी। चलो अभी है ना थोड़ा काम करवाते हैं। और भाई सब कैसे हो, ठीक हो हैं? सब शर्मा जा भाई, कैमरे क्या है पीछे। अभी है ना सामान लाना थोड़ा सा, तो अंदर रखवाऊंगे सामान ने, और मैं अंदर चल के दिखाता हूँ एक बार आप लोगों को। अभी देखो काम वैसे ही पड़ा भाई, संडे को आने देखो कुछ काम तो हो गया है, पर संडे को ना थोड़ा और करवाना पड़ेगा काम। तो चलो अभी करते हैं काम। मैं मिलता हूँ आप लोगों को 1 घंटे के बाद, क्योंकि फिर कैमरे के चक्कर में लग गया ना तो काम नहीं होगा। तो मिलते 1 घंटे बाद। तो फिलहाल भाई सिल्ली वगैरह हम ले आए हैं, तो मैं दिखा दूँ आप लोगों को। सिल्ली वो सारी सिल्ली हम लेकर आए हैं भाई। ये जितनी सिल्ली दिख रही है सारी लेकर आए हैं, और वो तो पहले दे रखी थी। अभी और भी सिल्ली आऊँगी। वैसे सिल्ली हम ही लाए हैं भाई रिक्शा में। इसमें क्या होता है, स्कूटी अपनी बाहर खड़ी थी, स्कूटी और बाइक। तो स्कूटी यहाँ से मत लेकर जाऊँगा, बाइक लेकर अब चल रहा हूँ मैं घर की तरफ। सारे कपड़े वैसे हो गए हैं और हाथ भी वैसे हो गए। तो चलो कोई ना, घर पर मिलते हैं। ना के मिलूँगा आप लोगों को। पहले तो घर पहुँचते हैं एक बार, सेटल मैं मिलता हूँ आप लोगों को गोप्रो सेटल। तो फिलहाल रेत चल रहे हैं, चाबी लगाते हैं बाइक में, और काम हो गया है यहाँ पे। तो रेत में हो गया, बाहर खड़ी रेत चल गया इसमें। कोई नहीं, कल लगेगा इस पर कपड़ा अच्छे से, चैन वगैरह लूज है इसकी। देखो कितना रेत। तो करते हैं स्टार्ट। तो चलो भाई अब चल रहे हैं घर की तरफ। ठीक है, पहुँचाऊँ मैं। तो भाई आज फिर ये 24 नंबर चंडीगढ़ नंबर, और चल रहे हैं अब घर की तरफ। सारी चप्पल धस गई मेरी मिट्टी में। तो फिलहाल भाई हल्का सा गाड़ी के पीछे। चलो भाई चल रहे हैं। मैंने कैमरा ऑफ कर देते। जय माता दी, जय बजरंगबली। अब चल रहे हैं भाई साहब जाम तो इतना लग जाना। शाम के टाइम तो ना पैर रखने की भी जगह ना होती। एक तो गर्मी इतनी है, ऊपर से जाम इतना। भाई साहब बाइक और हीट इतनी भगाते हैं यार। जस्ट थोड़ी सी चली है, मेरे ख्याल से 1 किलोमीटर चली होगी अभी, और उसी बीच में इतना हीट भगा दी ना इसने। चलो भाई चलो। जाम ना खा लिया यार। भाई अब मैं निकलूँ अपनी लाइब्रेरी गाड़ी खड़ी है। नू बात सारी बात चलना जाने स्कूटी। अच्छा मैं भी ले रहा हूँ यार, इसी तो बकती बेकार स्कूटी है पर ये पिकअप में भी कोना कामयाब। हाँ वे बढ़िया है, टीवीएस की और उसकी ओला की। ठीक है भाई चलो भाई। गरम करने की जरूरत ना भाई, चली जाएगी नुए। ठीक है ना, ठीक है भाई। किसी के वीडियो बनाओ भाई तुम। मैं यूट्यूब पे बनाया करूँ भाई वीडियो। हाँ बड़ी सी मैं बनाया करूँ यूट्यूब। ओ भाई साहब बहुत यूनिक आर्टिकल ले रहा भाई तू। 5S है ना? हाँ भाई बहुत बड़े आर्टिकल ले रहा है। मैं बनाया करूँ भाई यूट्यूब पे वीडियो।
मेरा मतलब ब्लॉगिंग वगैरह, ब्लॉगिंग, डेली ब्लॉग। डेली ब्लॉगिंग। और इस लाइब्रेरी में ये सब जाना है मैंने। अच्छा, ये जो भाई आए ना रहे हो, यो भी, ये जो स्कूटी पर गया है वो भी, ये सब लाइब्रेरी वाले। तो मैं चैनल का नाम दिखाऊँ? यो इसमें चल रहा है, वर्जन बंद हो चुके भाई इसके। अच्छा, नेट पर करना पड़ेगा। हाँ, कोई ना, थोड़ा सा टाइम लगेगा फिर। ये तो चलाता ही नहीं ना मैं। है, ये तो वैसा है, फोटो वगैरह के लिए फोटो सही आता है। हाँ एप्पल का है ना भाई, हाँ, ये तो बढ़िया बात है इसकी। बस फोटो के लिए है तो लो भाई, होता है वो। सही है, सही है। हाँ, इधर इंस्टा पे भी डालते हो? हाँ भाई, देखिए मैंने, हाँ इंस्टा पे देखी होगी मेरी वीडियो। देखिए। चल जा भाई, चल जा। ये भाई मेरा चैनल है, सबसे पहले वाले। इंस्टा पर भी डालूँ, ये भाई मिले हैं, मेरा दिल खुश हो जाओ भाई जब भाई मिल जाए। ठीक है ना भाई? ओके ब्रो, ओके भाई। ओके। दो ये भाई भी जाना है, एक तो वो जो फोन वाला था वो भी देखा है, अरे सॉरी, देखिए सॉरी। मैंने दियो। देख एक वो भी सेम ले रहा फोन कती। चलो ठीक है ब्रो, ठीक है भाई। ओके। तो भाई मिल गए थे भाई, बाइक स्टार्ट करके चल रहे हैं। ओ, गाड़ी मिलती, ऐसी गाड़ी चाहिए यार, कद लगेंगे अपना स्टार। करवाओ यार उस भर्ती का जल्दी सी क्लियर यार। तो भाई अभी निकल रहे हैं भाई रामदेव चौक की तरफ से, और हल्का फुल्का जाम है यहाँ पे। और मैं शीशा थोड़ा सा ऑफ कर लेता हूँ, क्योंकि सब देखेंगे फिर, फेस ने है ना सब देखा है। अब फिर एकदम मैंने यार थोड़ा शर्म सी आना, तो फोटो वगैरह भी खिंचना जा सकता। ओ भाई साहब, इको पे हुक्के वाला बंदा, हाँ। भाई यहाँ से अब नहीं लूँगा, क्योंकि अगर कुछ भी लग गया ना टायर वायर में तो सीधा पंचर होगा। ओ भाई साहब, अंधेरा है, अंधेरे में हम कैसे निकले। तो फिलहाल भाई अब मैं मिलता हूँ आप लोगों को सीधा घर पे। सो फिलहाल गाइज मैं आ गया हूँ ऊपर, और बहुत गर्मी है भाई। सिल्ली वगैरह का जो काम था वो हो गया, अभी तो और भी आएंगी, तो सांस चढ़ गए। फरस है ना यार, बहुत गर्म हो रहा कितनी बहुत। तो चलो कोई नहीं, अभी है ना बाहर छिड़काव करूँ, लते धो रखे थे, बाहर छिड़काव करूँगा, और थोड़ा अंदर मैं एक बार कपड़े चेंज करके फिर आप लोगों को मिलता हूँ। सो फिलहाल गाइज मैं नाच का आ चुका हूँ भाई, सारे कपड़े वैसे हो गए थे, सिल्ली रख रखा है, और बॉडी अपनी बनी रही है। अभी है नहा का आया हूँ, और एक्सरसाइज मैं आज करूँगा नहीं, क्योंकि एक्सरसाइज मेरी वही हो गई है, मतलब 10 20 30 40 50 सिल्लियाँ उठा के मेरी एक्सरसाइज वहाँ हो गई। तो भाई अभी ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं। और भाई अभी है ना नहा का आया हूँ ना, तो लगता मैंने बाहर सुखा दिया है पानी में काट के। तो अब चलेंगे नीचे, खाना वगैरह खाओगे, और लैपटॉप पे थोड़ा सा क्लास लूँगा, जल्दी क्लास ले लूँगा अपनी, क्योंकि एडिटिंग में टाइम लग जाए फिर यार। 11-12 बज जाए रात के। थोड़ा सा क्लास लो, फिर एडिटिंग वगैरह कर करो। तो चलो अभी मैं आप लोगों को नीचे ही मिलता हूँ। तो फिर 10 बज गए यार, भाई मैं ऊपर हूँ। 10 बज गए, अभी AC चलाया मैंने, कूलिंग चेक कर रहा हूँ। अभी तो 24 पे चलाया मैंने, तो अब है ना कूलिंग आओगी, क्योंकि ना मैं है ना लाइब्रेरी की AC तो परेशान हो गया यार बहुत, मतलब कूलिंग ना कर रहे हैं वहाँ पर, कूलिंग नहीं हो रही। अब देखिए कूलिंग ये है यार, अब देखो अभी चला जस्ट, मतलब अभी चलाया मेरे ख्याल से 2 या 3 मिनट हुई होगी। अब मैंने दूसरा एप्पल का फोन होगा ना, मैं उसमें टेम्परेचर दिखाऊंगा आप लोगों को। तो चलो इसको छोड़ देते हैं यहाँ पे, और मैं मिलता दूसरे बंदे को। फिलहाल लैपटॉप, टैब, चार्जर, बैग वैग सब ऐसे ही रखा हुआ भाई। तो फिलहाल अभी ऊपर आए ना, सब कुछ ऐसे ही सामान रखा हुआ है। अभी ना सेट करूँगा जो जहाँ का सामान है यार। छोटी जगह में ना बहुत परेशानी से हो जाए, फिर भी कोई नहीं, एडजस्ट कर रहे हैं भाई। और भाई कल सेविंग करी थी, सेविंग करने के बाद यहाँ पर ब्लेड लग गया था 2 जगह, तो मैंने यार बता लग रहा है ये ब्लेड लगने की वजह से। कोई नहीं, और कल भाई बाल सेट करवा काटे पड़ेंगे यार, बाल कटवाने पड़ेंगे। बाल लग रहे हैं बड़े, मेरे को छोटे छोटे करवाने पड़ेंगे बाल। ये साफ, ये ऐसे
सोच तो मैं रहा था कि मैं बढ़ा लूँ बालों को, फिर अब लगा कि यार कटवा ही लूँ, गर्मी बहुत है और फिर वो रहा है। अभी देखता हूँ मैं, देखो कन्फर्म नहीं कह रहा कि मैं बाल कटवाऊँ या नहीं कटवाऊँ। वैसे तो मैं देखते हैं भाई, अगर कटवाने नहीं कटवाने, वैसे गर्मी बहुत हो रही है। और अभी है ना कुछ चीज़ें ओवर ऐड करनी थी, कल शनिवार है, परसों संडे है। तो अभी लैपटॉप को मैं वहाँ सेट कर देता हूँ, टैब को वहाँ सेट कर देता हूँ, हेलमेट को यहाँ सेट कर दूँगा। सेट करने के बाद फिर क्लास वगैरह लूँगा अपनी क्लास। और है ना बहुत बक्का देखो, गर्म गर्म हवा आ रही है कभी। और नीचे गाड़ी खड़ी करना रहा आदमी, तो कोई दिक्कत ना है। तो भाई फिलहाल अभी है ना ऊपर आया हूँ, कोई काम करेंगे थोड़ा बहुत अपना। और गर्मी के लिए तो मैं कहूँगा भाई अपने दिन में तो बाहर निकलो ही मत। आज मैं, आकाश, तेरी भाई, आर्यन, रोबिन गए थे भाई गर्मी में। भाई इतनी गर्मी थी ना कि पूछो मत यार, मतलब बुरा हाल हो गया कहते यार गर्मी की वजह से। और समझ रहे हो ना बात को, भाई बहुत गर्मी है। देखो मैं बेड पे पैर रख रहा हूँ तो ये भी तप रहा है, मतलब इतना गर्म है। और एसी की भाई मैं गोल्डी से बात करूँगा, एक एसी और चाहिए यार। तो मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में।